Good morning, students. Good morning, everyone. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to the present session of Daily Current Affairs Express on India's largest online learning platform, that is Unacademy. Unacademy के YouTube channel Let's Crack UPSC CSE में आप सभी लोगों का special स्वागत है. आज के current affairs के session में we are going to see the crucial and relevant current affairs from the Hindu, the Indian Express, which is relevant for the examination of UPSC and other state services. But before proceeding ahead, let me know if I am audible and visible so that we may proceed ahead in today's session. Yes, good morning, good morning. Namaskar, Jai Hind. Chaliye shuru karte hain aaj ka session. This is Dr. Anurag, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past one decade in offline mentoring and past 11 months in online mentoring upon the Unacademy platform. In UPSC, I have appeared twice for the personality test, four attempts, four mains, do bar personality test 2007. I missed by 2 marks the final selection in the UPSC list. I was there in the reserve list of UPSC. I have also worked as assistant commissioner of sales tax in the state services for 3 years, after which I resigned from the service to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants. And Telegram channel is unacademy_anurag_singh. जुड़ जाइएगा इस session के free PDF and further updates के लिए. And before proceeding, and let me tell you, current affairs के session दो हो रहे हैं per day. One is the news session is from 6:15, 6:20 approximately, and the editorials and article is from 8 AM session. The session is from 8 AM. तो दो sessions divide किए गए हैं. And both the sessions are full and complete. You don't need to refer anything else apart from these sessions. So, चलिए शुरू करते हैं session को. मैं advise करूंगा, download the Unacademy learning app, subscribe either upon the plus or upon the iconic plus. पे आपको मिलेंगे daily live classes, structured courses, mock tests and quizzes, and unlimited access to all these things we are going to get from the top educators of the country. आइकनिक पे आपको कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स, पर्सनल गाइडेंस, टेस्ट एनालिसिस, एक्सपर्ट गाइडलाइंस, स्टडी मटेरियल, स्टडी प्लानर, डेली डाउट क्लेरिफिकेशन एंड डेली मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. एंड यू कैन सी द प्लान्स ऑफ प्लस एंड आइकनिक, 1, 2, 3 ईयर प्लान्स. यू कैन पे दीज अमाउंट्स इन इंस्टॉलमेंट्स एज वेल. एंड यूज रेफरल कोड अनुराग टू गेट अ 10% ऑफ. Also get my notes, booklets and PDF free of cost. आप मेरे WhatsApp group पे जुड़ जाइएगा for the purpose of note sharing. You will not need anything apart from my notes and apart from NCERT. So these are the plans of Plus and Iconic, and you can unlock as many courses as possible. And students, ये देखिए every Wednesday new batches come up. 30th June new batches have come up, 1 year batch courses, 2 year batch courses, and Phoenix revision batch courses and NCERT batch courses, the best batch courses in the country. And also students, you can see there is free test series for everyone upon the Unacademy platform, Pathfinder, Rise and World Affairs. Use referral code Anurag to just unlock these test series and solve it free of cost. And you can see the Unacademy Combat Scholarship Test every Sunday 11 AM. So test is in Hindi and English, India's biggest free scholarship test. Use referral code Anurag to unlock this free test and participate and win scholarships including subscriptions. So चलिए students शुरू करते हैं आज का session. I hope all of you are ready for the session. तो आगे बढ़ने से पहले report and win. Opportunity for all learners to report any inappropriate content in the video. Be the first one to report a particular issue to claim your prize. Report any inappropriate content using the form given in the description box below. तो चलिए शुरू करते हैं. News snippets के बारे में देखते हैं कौन कौन से news important है. This is my profile link. Anurag IMS is the search link upon the Unacademy app. Follow it. अभी रोज शाम को 7 बजे फिजिकल ज्योग्राफी की क्लासेस हो रही हैं. यस्टरडे वी स्टार्टेड ऑफ विद क्लाइमेटोलॉजी, अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक. इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस, स्पेशल क्लासेस. आई होप यू आर एंजॉयिंग द सेशंस ऑफ ज्योग्राफी. सो टुडे इज 1st जुलाई
एंड डीकोड इंटरलिंक अप्रोच के साथ में मेंस के लिए और 360 डिग्री अप्रोच के साथ में प्रीलिम्स के लिए. लेट्स सी अप्रोक्सीमेटली देयर आर 10 टू 12 न्यूज टुडे. तो निकाल लीजिए स्टूडेंट्स एटलस, टेक आउट द एटलस, टेक आउट जीएस पेपर 1, 2, 3 मेंस सिलेबस, टेक आउट द न्यूज नोटबुक एंड टेक आउट 3, 4 कलर्ड पेन्स. चलिए शुरू करते हैं एक बहुत ही मजेदार सेशन. पहला न्यूज ये रहा आपकी स्क्रीन पर, हैव अ लुक. सो दिस इज द न्यूज, द फर्स्ट न्यूज. ये 3-4 न्यूज ऐसे हैं जो आपने पहले देखा हुआ है, जस्ट रिपीटेशन है. ओवर 200 रेयर मराइन एनिमल्स डाइड ड्यू टू द केमिकल लीक फ्रॉम द संक शिप, हियर्स श्रीलंकन कोर्ट. ये देखिए श्रीलंका की कोर्ट में चल रहा है केस, सिंगापुर का शिप था, आई होप यू रिमेंबर इट स्टूडेंट्स. ये देखिए जस्ट 3 वीक्स बैक, ये देखिए तो 3 हफ्ते पहले का न्यूज है, या 3 to 4 वीक्स पहले का न्यूज है, जून का न्यूज है. सिंगापुर की शिप, इट संक नियर द कोस्ट ऑफ श्रीलंका एंड उसी में ये अभी हियरिंग चल रही है श्रीलंका कोर्ट में. बस ये इसमें बस एक एक्स्ट्रा न्यूज आया है, 200 रेयर मराइन एनिमल्स डाइड ड्यू टू द केमिकल लीक, अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ मराइन पॉल्यूशन. डू यू एग्री, टेल मी इन द चैट बॉक्स. यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक मेंस में, जीएस पेपर वन ज्योग्राफी, मराइन पॉल्यूशन का ये केस स्टडी. यस एंड हैव अ लुक, ये शिप का नाम था एक्सप्रेस पर्ल, याद कीजिए एक्सप्रेस पर्ल वॉज द नेम ऑफ द शिप. और ये 20 वर्ड्स यहां से निकालना, रेयर मराइन एनिमल्स. यस एंड हैव अ लुक स्टूडेंट्स, दिस इज अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ मराइन पॉल्यूशन केस स्टडी. ऑयल स्पिल एंड ओशन बायोडाइवर्सिटी डिप्लीट कर रहा है, खराब हो रहा है, डिप्लीशन. ये देखिए इन तीनों जगह पे मेंस में क्वेश्चन आएगा, प्लीज लिंक दिस न्यूज. यस अब आप बोलेगा ठीक है सर ये तो समझ में आ गया, लेकिन ये दिस क्या कहते हैं, श्रीलंका के आसपास क्या कोई बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है? यस गल्फ ऑफ मन्नार बायोस्फीयर रिजर्व, इट्स बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका. तो आप जस्ट आप खुद देख लीजिए, इंडिया और श्रीलंका के बीच में गल्फ ऑफ मन्नार बायोस्फीयर रिजर्व, इट्स फुल ऑफ रेयर मराइन एनिमल्स इंक्लूडिंग यू कैन सी दिस इज सी काउ, दैट इज ये देखिए सी काउ मींस जो यहाँ के एनिमल्स हैं वो रेयर हैं, ठीक है, रेयर हैं अक्रॉस द वर्ल्ड. और यही वजह है यहाँ का एंडेमिज्म, एंडेमिक एनिमल्स. एंडेमिज्म का मतलब पता है स्टूडेंट्स? एंडेमिज्म मींस केवल यहीं पाए जाने वाले एनिमल्स. सो दिस इज द सी काउ, दैट इज द ड्यूगोंग. हैव यू हर्ड ऑफ इट, ड्यूगोंग? ये देखिए DUGONG, ऑलरेडी यूपीएससी हैज आस्क्ड इन द प्रीलिम्स क्वेश्चन ओवर दिस एनिमल. अ सेकेंड पॉइंट, दिस इज बेलेनोग्लॉसस. ये देखिए इसे लिविंग फॉसिल का दर्जा दिया गया है क्योंकि ये अब कहीं नहीं पाया जाता एक्सेप्ट दिस बेल्ट. बेलेनोग्लॉसस, दिस इज द वर्म, यू कैन सी इट हियर. दिस वर्म इज ऑन द बाउंड्री ऑफ वर्टिब्रेट्स एंड इनवर्टिब्रेट्स. वर्टिब्रेट्स और इनवर्टिब्रेट्स एनी क्या कहते हैं फौना में, ये बाउंड्री पे है. तो यू कैन सी इट हियर, बेलेनोग्लॉसस एंड सी काउ दैट इज ड्यूगोंग आर फाउंड इन दिस बेल्ट. और वही कहा है श्रीलंका के कोर्ट में, वही हियरिंग चल रही है, 200 रेयर मराइन एनिमल्स हैव डाइड. ये देखिए अ मैसिव लॉस टू द नियर बाई बायोडाइवर्सिटी एरियाज. एनवायरमेंटलिस्ट, ठीक है, एनवायरमेंटलिस्ट हैव डब्ड इट एज वन ऑफ द वर्स्ट इकोलॉजिकल डिजास्टर्स इन द कंट्रीज हिस्ट्री. ये देखिए तो बस यहां से बस 2-3 चीजें याद रखिएगा स्टूडेंट्स. वन इज मराइन पॉल्यूशन में लिंक कीजिएगा इसे, ऑयल स्पिल में लिंक कीजिएगा इसे, ओशन बायोडाइवर्सिटी में लिंक कीजिएगा इसे. क्लियर? एंड प्रीलिम्स के लिए तैयार कर लीजिएगा, बेलेनोग्लॉसस कहां पाया जाता है, इट्स इन गल्फ ऑफ मन्नार. सी काउ ड्यूगोंग कहां पाया जाता है इंडिया के आसपास, इट्स इन गल्फ ऑफ मन्नार एंड ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व. गल्फ ऑफ मन्नार लोकेट कीजिएगा, ग्रेट निकोबार लोकेट कीजिएगा, ये 2 बायोस्फीयर रिजर्व है जो ड्यूगोंग के घर हैं, ठीक है.
Yes, good morning, good morning. I suppose you are getting the crux of the news. Very easy news. कुछ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है, वही सेम न्यूज बार बार आ रहा है, ठीक है. सो लेट्स प्रोसीड टू द सेकेंड न्यूज ऑफ टुडे. वेस्टर्न घाट्स रिकॉर्ड अ न्यू टू साइंस सेमी स्लग. ये देखिए स्नेल, ये देखिए स्नेल, आपने देखा होगा इनके ऊपर कवरिंग होती है. दे आर सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स. एग्री कर रहे हैं? टेल मी, हैव यू सीन दीज टाइप ऑफ एनिमल्स अराउंड योर होम? लेट मी नो. सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स स्नेल्स. और देखिए ये क्या कहते हैं, ये वेस्टर्न घाट्स में एक नए प्रकार का स्नेल पाया गया है, ठीक है. और इसमें देखिए इसका जो देखिए कवरिंग है, देख रहे हैं आप कवर, ये देखिए हार्ड कवर, ये देखिए हार्ड कवर. इट इज नॉट, इट इज वेरी स्मॉल एज कंपेयर टू द बॉडी ऑफ द स्नेल. ये देखिए बचा नहीं पा रहा है बॉडी को, इसीलिए इसका नाम है सेमी स्लग. ये देखिए सेमी स्लग मीन्स द कवरिंग ओनली कवर सम पार्ट ऑफ द बॉडी. ये देखिए आपने देखा होगा ऐसे जो क्या कहते हैं स्नेल्स होते हैं, स्लग्स होते हैं, उनकी उनकी कवरिंग उनकी बॉडी को इनक्लोज कर देती है. बट सम स्नेल स्पीसीज उसमें उनकी कवरिंग बॉडी को कंप्लीटली इनक्लोज नहीं कर पाती, इसलिए नाम है इसका सेमी स्लग. ये देखिए ठीक है सेमी स्लग. सो सेमी स्लग, हैव अ लुक स्टूडेंट्स. द वेस्टर्न घाट्स हैव यील्डेड अ जीनस एंड अ स्पीसीज ऑफ नॉक्टर्नल सेमी स्लग न्यू टू द साइंस. ये देखिए सेमी स्लग स्पीसीज न्यू टू द साइंस, नया प्रकार का स्पीसीज. व्हाट आर सेमी स्लग्स? हैव अ लुक. आर सो कॉल्ड बिकॉज देयर शेल्स आर स्मॉल इन कंपैरिजन टू द बॉडी विद द शेल ऑफ एन पार्टली. ध्यान दीजिएगा, विद द शेल ऑफ एन पार्टली और एंटायरली कवर्ड बाई द एक्सटेंशन ऑफ द स्नेल्स स्किन. ये देखिए मीन्स कंप्लीट कवरिंग नहीं है और ये साफ साफ शो कर रहा है, इसीलिए सेमी स्लग नाम पड़ा है. द होल बॉडी इज नॉट कवर्ड बाई द शेल, ठीक है. द होल बॉडी इज नॉट कवर्ड बाई द शेल. ओके स्टूडेंट्स टेल मी. नहीं, गल्फ ऑफ मन्नार में नहीं पड़ा था ये ऑयल स्पेल, इट वॉज नियर कोलंबो. कोलंबो के पास ऑयल स्पेल हुआ था, बट The oil has spread towards Gulf of Mannar. I hope you are getting the point. तेल है surface पे float करते हुए चला गया है, ठीक है. तो ये देखिए चलिए आगे बढ़ते हैं second news पे. अभी हम लोग चल रहे थे second news, semi slug. Western Ghats में नया semi slug पाया गया. I suppose semi slugs क्या होते हैं? Now you got to know. The shells don't cover the whole body. This is why they are known as semi-slug. And this semi-slug जो पाया गया है, it's endemic to North and Central Western Ghats. यहाँ पे एक नया शब्द आया, endemism. Endemism का मतलब अब भी आपने बताया students that sir endemism means किसी एक local जगह पे पाया जाने वाला. Its occurrence is localized. ये देखिए endemism. ठीक है. एंड सेकेंड पॉइंट स्टूडेंट्स, ये देखिए सेकेंड पॉइंट, इस सेमी स्लग के बारे में एक न्यूज आया है. इट्स अ इंडिकेटर स्पीसीज. इंडिकेटर इसका मतलब क्या होता है? इंडिकेटर स्पीसीज का मतलब होता है दैट इट इंडिकेट्स समथिंग, सम चेंजेस इन द इकोसिस्टम. कुछ गलत चेंजेस हो रहे हैं तो वो इंडिकेट करता है. और मैं बता दूं यहाँ पे सारे स्लग स्पीसीज, स्लग एंड सेमी स्लग स्पीसीज All are indicator species for climate change. Climate change और global warming होगा, उन पे असर पड़ेगा, उनके habitat पे असर पड़ता है. Getting the point? You have a look, students. Let's see इस news को detail देखते हैं यहाँ पे. As the land snails are ecological indicators, you can see it here. जमीन पे पाया जाने वाला snails सारे varieties के ecological indicators होते हैं. They are susceptible to even slight climatic fluctuations. यानी जरा सा भी क्लाइमेट चेंज करेगा उन पे असर करेगा. And they feed on leaf litter present on the forest floor. जो पत्ते गिर जाते हैं जमीन पर उस पर ये फीड करते हैं और डेड इंसेक्ट्स पे भी फीड करते हैं. ये देखिए तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, दे फीड ऑन लीफ डेड इंसेक्ट्स ऑन द फॉरेस्ट फ्लोर.
एंड दे आर इंडिकेटर स्पीसीज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, इंडिकेटर स्पीसीज याद कर लीजिएगा वर्ड। इंडिकेटर स्पीसीज का एक और एग्जाम्पल है फ्रॉग्स, क्या आपको याद है मैंने बताया था आप लोगों को फ्रॉग्स आर इंडिकेटर्स, दे इंडिकेट वाटर पॉल्यूशन। दिस सेमी स्लग जो पाया गया ये वेस्टर्न घाट्स में एंडेमिक है, ठीक है, ये जो सेमी स्लग पाया गया ये वेस्टर्न घाट्स में एंडेमिक है, और मीन्स क्या कहते हैं, डिफरेंट सेमी स्लग्स अलग अलग जगह पे पाए जाते हैं। तो यहां से बस दो वर्ड उठाना है, व्हाट इज एंडेमिज्म, व्हाट इज इंडिकेटर स्पीसीज, दैट्स इट, ठीक है। अब आपने कहा सर वेस्टर्न घाट्स क्या, थोड़ा बता दीजिए। वेस्टर्न घाट्स रन फ्रॉम तापी वैली, ये देखिए, गुजरात टिल केरल एंड तमिलनाडु इन द साउथ, ये देखिए वेस्टर्न घाट्स पे ऑलरेडी एक क्वेश्चन आ चुका है स्टूडेंट्स, इन हाउ मेनी स्टेट्स डू दे लाई, तो गुजरात नोट कीजिए, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल एंड तमिलनाडु, डू यू एग्री, टेल मी स्टूडेंट्स, सिक्स स्टेट्स इन विच वेस्टर्न घाट्स दैट इज सह्याद्री माउंटेन्स आर लाइंग स्प्रेडिंग फ्रॉम गुजरात टिल केरल इन द साउथ। तो ये देखिए तापी वैली से स्प्रेड करते हुए कन्याकुमारी तक, ये देखिए इसी के कुछ फेमस माउंटेन्स हैं, नीलगिरीज सुना है आपने, अगस्त मलाई, हैव यू हर्ड, ये दोनों बायोस्फीयर रिजर्व्स भी हैं, नीलगिरीज, अगस्त मलाई, आई सपोज यू नो अबाउट दीज टू बायोस्फीयर रिजर्व्स। ये देखिए टेलीग्राम चैनल पर मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स पुटअप किया गया है, मुझे मैसेज कीजिए वहां से, ठीक है, टू ज्वाइन द व्हाट्सएप ग्रुप एंड हैव अ लुक स्टूडेंट्स, दिस द वेस्टर्न घाट्स आर वन ऑफ द बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स ऑफ द वर्ल्ड, डू यू एग्री, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स, देखिए कितने स्टैटिक कंसेप्ट देखिए यहां पे आ रहे हैं इस जगह पे, ये देखिए वेस्टर्न घाट्स के बारे में कहा जाता है, वेस्टर्न घाट्स एक बार आप पढ़ लीजिए अच्छे खासे स्टैटिक कंसेप्ट जो आप बुक्स में पढ़िएगा सब क्लियर हो जाएगा, एंडेमिज्म क्या होता है, इंडिकेटर स्पीसीज क्या होते हैं, कीस्टोन स्पीसीज क्या होते हैं, एलिफेंट्स किस प्रकार के स्पीसीज हैं, एलिफेंट्स का रोल क्या है इकोसिस्टम में, ठीक है, एंड व्हाट आर बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स, ऑल दिस टॉपिक गेट्स मींस आपको क्लैरिटी आ जाएगी वंस यू स्टडी अबाउट वेस्टर्न घाट्स। तो दिस इज इट स्टूडेंट्स, सेमी स्लग का स्पीसीज याद कर लीजिएगा, स्मॉल क्लाइमेटिक फ्लक्चुएशन ऑल्सो दिस इज प्रोन टू इट, लेट्स प्रोसीड टू द नेक्स्ट टॉपिक। तो यहां से क्या इंपॉर्टेंट है, यहां से केवल क्लाइमेट चेंज इंडिकेटर्स, क्लाइमेट चेंज इंडिकेट करने वाले कौन से एनिमल्स हैं, सवाल आ सकता है, इट्स सेमी स्लग्स, ये देखिए क्लियर स्टूडेंट्स, और ये देखिए सेमी स्लग इन वेस्टर्न घाट्स, ये जरूर से इस टॉपिक को रेडी कर लीजिएगा प्रीलिम्स के लिए। आइए आगे बढ़ जाएं, न्यूज ऑन साइंस एंड टेक, केरल का रबर रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया डीकोड्स एंटायर जीनोम ऑफ पॉपुलर हाइब्रिड रबर क्लोन, एप्लीकेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, ये देखिए जीनोम मैपिंग, हैव यू हर्ड ऑफ दिस वर्ड जीनोम मैपिंग, ये देखिए रबर प्लांट के अंदर के सारे जीन्स जो हैं, रबर प्लांट, ये देखिए हाइब्रिड रबर प्लांट के अंदर के सारे जीन्स को डिकोड कर लिया गया है, यानी जेनेटिक कोड पता कर लिया गया, क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, डू यू एग्री, टेल मी, बायोटेक, दिस ईयर द क्वेश्चन केम, एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक इन हेल्थ केयर सेक्टर, एंड यहां पे क्या है, एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक इन एग्रीकल्चर, ये देखिए अ क्लासिकल एग्जांपल, दिस शोज दैट पूरा जेनेटिक कोड जो अंदर में जेनेटिक कोड होता है सेल्स के अंदर, इंडिविजुअल्स के अंदर, प्लांट्स के अंदर, एनिमल्स के अंदर, वो जेनेटिक कोड रबर प्लांट का निकाल लिया गया है, ठीक है। अब इससे क्या हेल्प मिलेगा स्टूडेंट्स, व्हाट इज अ जेनेटिक कोड, क्या जेनेटिक कोड डज दिस ऑफर अ इनसाइट इनटू द फीचर्स ऑफ द रबर प्लांट हियर, टेल मी, फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है, यानी कैसा जेनेटिक कोड है, कौन सा यहां पे वो फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, अलग अलग प्रकार के जेनेटिक कोड्स कैसे फीचर्स है रबर प्लांट के अंदर, इससे पता है क्या, इससे क्या हेल्प मिलेगा, इट विल हेल्प टू डिकोड तो हो ही गया पूरा जीनोम यहां का, ठीक है, इट विल हेल्प द साइंटिस्ट इन द
साइंटिस्ट को हेल्प मिलेगा ये पता करने में कि कौन से जीन्स इन्वॉल्व हैं जो पेस्ट रेजिस्टेंट हैं, जो डिजीज रेजिस्टेंट हैं, जो क्लाइमेट चेंजेस एडवर्स क्लाइमेटिक चेंजेस में भी काम करते हैं। कंप्लीट सब कुछ पता चल जाएगा, कौन से जीन्स उस रबर प्लांट के अंदर है, हाइब्रिड रबर प्लांट के अंदर, जिससे पता चल जाएगा दैट विच ऑफ द जीन्स आर हेल्पिंग इट टू बिकम पेस्ट रेजिस्टेंट, हेल्पिंग इट टू बिकम डिजीज रेजिस्टेंट। कंप्लीट गेटिंग द पॉइंट। क्या जीनोम मैपिंग बहुत हेल्प करता है? यस, और इसी को स्टूडेंट्स कहते हैं बायोटेक्नोलॉजी। ये देखिए बायोटेक्नोलॉजी के एप्लीकेशंस एग्रीकल्चर में, ये देखिए अगर सवाल आया बायोटेक के एप्लीकेशंस एग्रीकल्चर में, डोंट फॉरगेट टू टेक दिस एज एन एग्जांपल इन एग्रीकल्चर टू नो अबाउट पेस्ट रेजिस्टेंट जीन्स, टू नो अबाउट पेस्ट रेजिस्टेंट जीन्स। आई होप आई एम ऑडिबल एंड विजिबल, लेट मी नो इन द चैट बॉक्स। पेस्ट रेजिस्टेंट जीन्स, ये देखिए, टू नो अबाउट डिजीज रेजिस्टेंट जीन्स, यस, कौन सा जीन है जिससे कि वो पेस्ट रेजिस्टेंट है वो प्लांट, टू नो अबाउट डिजीज रेजिस्टेंट जीन्स, ये देखिए बहुत फायदे हैं स्टूडेंट्स। और वही जीन्स फिर दूसरे प्लांट्स में डाला जा सकता है, ठीक है। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, नोट जरूर कीजिएगा, ठीक है। और क्या इसी से आगे और न्यू हाई यील्डिंग वैरायटी ऑफ रबर निकल सकता है? हाई यील्डिंग वैरायटी ऑफ रबर, HYV ऑफ रबर, ये देखिए। नमस्कार नमस्कार, जुड़ जाइएगा, बहुत इंटरेस्टिंग सेशन चल रहा है। आई होप यू गॉट द क्रक्स ऑफ दिस, सिंपल न्यूज है, ठीक है। ये देखिए केरलाज रबर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, डिकोड्स द एंटायर जीनोम ऑफ पॉपुलर हाइब्रिड रबर क्लोन प्लांट, दैट्स इट। तो चलिए आगे बढ़ जाएं। ये देखिए इसका मेंस में, ये कहां पे डिकोड इंटरलिंक कहां कीजिएगा मेंस में, बायोटेक के एप्लीकेशंस, ये देखिए इन एग्रीकल्चर। एंड व्हाट इज जीनोम डिकोडिंग, व्हाट इज जीनोम मैपिंग, प्रीलिम्स के लिए रेडी कर लीजिएगा साइंस एंड टेक। हाइब्रिड रबर क्लोन का मतलब है, देखिए नया रबर प्लांट ग्रो किया गया था, दो रबर प्लांट्स को याद किए, नॉर्मन बोरलॉग, व्हाट हैड द पर्सन डन, हाइब्रिड वीट प्लांट, गेहूं का नया प्लांट, कैसे दो प्लांट्स दो प्रकार के वैरायटीज, टू वैरायटीज वर सोन ऑन द सेम फील्ड, और उस दोनों वैरायटी ऑफ वीट यानी गेहूं से एक नया हाइब्रिड वैरायटी जनरेट हुआ था, नया प्रकार का प्लांट। वैसे ही दो प्रकार के रबर प्लांट्स, दो स्पीसीज के, दोनों का एक नया ऑफस्प्रिंग हाइब्रिड, ठीक है। गेटिंग द पॉइंट, हाई, ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, ध्यान दीजिएगा, क्या कहते हैं, हाई यील्डिंग वैरायटी, जो हाई यील्डिंग वैरायटी ये वर्ड आया है, इट हैज कम फ्रॉम नॉर्मन बोरलॉग्स रिसर्च। हाई यील्डिंग वैरायटी कैन बी ऑब्टेन्ड बाय मेनी मेथड्स, एक जो वही मैंने अभी एग्जांपल दिया, दो अलग अलग प्रकार के प्लांट्स, दो अलग अलग प्रकार के स्पीसीज रबर के, वीट के, राइस के, एक जगह पर डाल दीजिए, नया ऑफस्प्रिंग जनरेट होगा। एक और मेथड है, जीन में चेंजेस कर दीजिए, बोथ आर मेथड्स टू चेंज द ट्रेट्स फीचर्स इनसाइड द सीड, दैट्स इट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाए, थर्ड न्यूज आज का, ये देखिए इकोनॉमी पे न्यूज आया, टूरिज्म लॉसेस कुड कॉस्ट $4 trillion, रिपोर्ट हैज कम अप। टूरिज्म लॉसेस, इज टूरिज्म वेरी वेरी क्रूशियल कंपोनेंट ऑफ द इकोनॉमी, टेल मी स्टूडेंट्स, क्या ये इकोनॉमी का क्रूशियल कंपोनेंट होता है अर्थव्यवस्था का? यस। एंड क्या COVID-19 ने इंपैक्ट डाला है इस पे? ये देखिए COVID-19 has impacted maximum, ये देखिए। अब आप बोलेंगे सर टूरिज्म का क्या रोल है, तो बताइए सर, आइए देखते हैं टूरिज्म का रोल, जस्ट अ मिनट। टूरिज्म, डज टूरिज्म हेल्प इन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, टेल मी, डोमेस्टिक टूरिस्ट भी होते हैं, फॉरेन टूरिस्ट भी होते हैं, क्या एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है? यस, जॉब्स, दैट मीन्स जॉब्स आते हैं, ठीक है। सेकेंड स्टूडेंट्स, क्या जो बाहर से आएंगे टूरिस्ट, क्या वो फॉरेन करेंसी लेकर आते हैं? डू दे ब्रिंग द फॉरेक्स, ये देखिए, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट स्टूडेंट्स, इसके अलावा टूरिज्म के कारण क्या वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो जाता है उस जगह का? टेल मी,
इंफ्रास्ट्रक्चर ये पूरे वर्ल्ड का है, पूरे वर्ल्ड का है भाई, बहुत ज्यादा अमाउंट है ना। ये देखिए मिलियन नहीं है, बिलियन नहीं है, ट्रिलियन है, ठीक है, गेटिंग द पॉइंट, ट्रिलियन है, बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो ये देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी वहां बिल्डअप हो जाता है टूरिज्म से, एग्री कर रहे हैं आप? टेल मी, क्या वहां पे होटल्स वगैरह आ जाते हैं, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री, लेट मी नो। टूरिज्म का बहुत फायदा है स्टूडेंट्स, होटल्स जिसके क्या कहते हैं, मॉल्स, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, सब कुछ उस जगह पे बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। एंड टेल मी स्टूडेंट्स, क्या इसके अलावा दिस क्या कहते हैं, टूरिज्म ओवरऑल लीड्स टू कल्चरल प्रिजर्वेशन, कल्चर को प्रिजर्व करता है, यस, कल्चर को प्रिजर्व करता है उस जगह पे, बहुत बड़ा रोल है भाई टूरिज्म का, हल्के में नहीं लेना चाहिए, ठीक है। और आज की तारीख में मेडिकल टूरिज्म, रूरल टूरिज्म, कुछ समझ में आ रहा है, मेडिकल टूरिज्म, ठीक है, गल्फ कंट्रीज, खाड़ी देश, ठीक है, ओमान, यूएई, सऊदी अरब से लोग आते हैं इंडिया में ऑपरेशन कराने के लिए, एंड दे ऑल्सो विजिट द वेस्टर्न घाट्स, नीलगिरीज, अगस्त मलाई, हिमालय बेल्ट, हरिद्वार, गेटिंग द पॉइंट, मेडिकल टूरिज्म। रूरल टूरिज्म, शहर के लोग गांव जाकर विजिट कर रहे हैं, इसका साफ साफ मतलब स्टूडेंट्स, टूरिज्म हैज अ मैसिव इंपैक्ट, यस। अब यहां पे ये आया है पूरे वर्ल्ड में टूरिज्म, क्या टूरिज्म पे असर पड़ा है कोविड 19 का, बंद हो गया लॉकडाउन, लॉकडाउन इंपैक्टेड द टूरिज्म, सबसे बड़ा इंपैक्ट तो टूरिज्म पे ही पड़ा है। ये जाके पूछना पड़ेगा, कुछ कंट्रीज हैं जो पूरे टूरिज्म पे डिपेंड करती हैं, ग्रीस, ये देखिए। उसके अलावा ध्यान दीजिए वो कंट्रीज जहां पे वो नीरव मोदी हैड रन अवे एंड मेहुल चौकसी हैड रन अवे, कैरिबियन सी आइलैंड्स, पूरा टूरिज्म पे डिपेंडेंट, इकोनॉमी ध्वस्त हो गई है उन जगहों पे, द इकोनॉमी हैज गॉन डाउन, ग्रीस कंप्लीटली टूरिज्म बेस्ड इकोनॉमी, इस्तांबुल इन तुर्की कंप्लीटली टूरिज्म बेस्ड सिटी, ठीक है, एंड थाईलैंड टूरिज्म बेस्ड इकोनॉमी, और वो एंटीगुआ बारबुडा, ठीक है, लेसर एंटाइल्स, मालदीव्स, मॉरिशियस, टूरिज्म बेस्ड इकोनॉमी। तो यहां देखिए लिखा हुआ है द कोलैप्स ऑफ इंटरनेशनल टूरिज्म ड्यू टू कोविड 19, हैव अ लुक, इट्स रिटन आउट हियर। और उसमें इंडिया को भी लॉसेस हुए हैं, इंडिया को भी ह्यूज लॉसेस हुए हैं स्टूडेंट्स, ये कहा जा रहा है, एंड इंडिया एक्सपीरियंस्ड अ 54% ड्रॉप इन टूरिज्म, ये देखिए 54% ड्रॉप, सोच सकते हैं, जैसे आज आपको 100 रुपीज मिल रहे हैं, कल 46 रुपीज मिलेंगे, क्या ये बहुत बड़ा लॉस है ओवरऑल, यस, ठीक है। अच्छा ये बताइए स्टूडेंट्स इसके अलावा, दैट ये रिपोर्ट पता है किसने पब्लिश किया है, यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन ट्रेड एंड डेवलपमेंट, UNCTAD एंड यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, ये देखिए UNCTAD एंड UNWTO हैज पब्लिश दिस रिपोर्ट, UN, यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, ये देखिए टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, ट्रेड वाला अलग है, ठीक है, एंड प्लस यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन ट्रेड एंड डेवलपमेंट, ये देखिए, क्लियर, ये देखिए, ये बिल्कुल दोनों एजेंसीज, इसमें यूनाइटेड नेशंस वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन ये प्रमोट करता है टूरिज्म अराइवल्स, ये देखिए अक्रॉस द वर्ल्ड, इट हैज टिल डेट, इट हैज, इट बिलीव्स दैट टूरिज्म इज द इंजिन ऑफ ग्रोथ, एग्री कर रहे हैं क्या, टूरिज्म इंजिन ऑफ ग्रोथ है किसी भी कंट्री के लिए, यस, इंजिन ऑफ ग्रोथ, पैसे कमाने का मशीन है, ये देखिए, एग्री कर रहे हैं, इज इट अ इंजिन ऑफ ग्रोथ, यस, इट्स अ ड्राइवर ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ, एंड इसी वजह से इट हैज UNWTO हैज ब्रॉट अबाउट अ ग्लोबल कोड ऑफ एथिक्स फॉर टूरिज्म, ये देखिए एथिक्स का रोल टूरिज्म में, क्या देयर शुड बी अ कोड ऑफ एथिक्स, कि कैसे टूरिस्ट को बिहेव करना चाहिए जगह जगह पे, ये देखिए ग्लोबल कोड ऑफ एथिक्स फॉर टूरिज्म, यस यस, इंडिया ने एक्सेप्ट किया भाई, इंडिया के पास टूरिज्म में अराइवल्स कम हुए हैं, एवरी कंट्री हैज एक्सेप्टेड इट, ये देखिए ग्लोबल कोड ऑफ एथिक्स फॉर टूरिज्म, टूरिज्म शुड बी सस्टेनेबल, टूरिस्ट आए वो भी अच्छे से बिहेव करें, प्लास्टिक ना फेंके जगह जगह पे, और जिस देश में आ रहे हैं वो उनको सेफ्टी प्रदान करे, दैट्स इट, ठीक है।
तो हैव अ लुक दिस इंडिया, इंडिया हैज एक्सेप्टेड हैवी लॉसेस, लॉकडाउन होगा स्टूडेंट्स तो अपने आप लॉसेस होगा, ये बताइए। टूरिज्म आएगा ही नहीं, टूरिस्ट आएगा ही नहीं, एरोप्लेन तो बंद हैं, ठीक है, द इंटरनेशनल अराइवल्स आर क्लोज्ड, बहुत कम फ्लाइट चल रही हैं, एक साल में कितना लॉस हुआ एवरीवन नोस। आर यू गेटिंग इट स्टूडेंट्स? तो अब आप क्या लिख करोगे इस न्यूज को, दैट COVID-19 इंपैक्ट अपॉन टूरिज्म ह्यूज, $4 trillion डीकोड एंड इंटरलिंक, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। एंड टूरिज्म पे यूपीएससी माइट आस्क क्वेश्चन दैट टूरिज्म वापस सस्टेन कैसे करवाया जाए। आज की तारीख में ध्यान दीजिए, जब COVID-19 के जो डिफरेंट वेव्स हैं अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइम पे आ रहे हैं, टेल मी वन थिंग, क्या टूरिज्म को अगर रिवाइव करना होगा तो डोंट यू थिंक स्टूडेंट्स डेवलप्ड कंट्रीज पहले रिवाइव करेंगे? टूरिज्म का रिवाइवल डेवलप्ड कंट्रीज में पहले हो रहा है, यू नो व्हाई? वहां वैक्सीन्स लग गए हैं। आई एम टॉकिंग अबाउट UK, US, फ्रांस, यूरोपियन यूनियन, जबकि डेवलपिंग कंट्रीज आर फॉलिंग शॉर्ट ऑफ वैक्सीन्स। डू यू एग्री? डू यू एग्री स्टूडेंट्स, टेल मी, द डेवलपिंग कंट्रीज इट्स वेरी अनइक्वल। वही कहा जा रहा है, टूरिज्म विल रिवाइव अनइक्वली अक्रॉस द वर्ल्ड, बहुत दिक्कत होगी। डेवलप्ड कंट्रीज लीड ले लेंगे इस पर, चाइना लीड ले लेगा इस पर, और बाकी देश पिछड़ जाएंगे। दिस इज द थिंग टू वरी अबाउट फॉर इंडिया एज वेल, फॉर इंडिया, फॉर एशियन कंट्रीज, फॉर अफ्रीकन कंट्रीज, एक्सेप्ट चाइना, एशियन कंट्रीज आर वरिंग अबाउट इट। तो ये है स्टूडेंट्स, यहां पे ये पहला न्यूज इकोनॉमी का। सेकेंड न्यूज आइए देखते हैं, करंट अकाउंट डेफिसिट वाइडेंस एज इंपोर्ट्स रिवाइव। करंट अकाउंट आइए देखते हैं स्टूडेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। करंट अकाउंट डेफिसिट पे ये देखिए आर्टिकल आया है, ये द हिंदू में, सॉरी ये न्यूज स्नाइपेट आया है, ये देखिए, एंड ये आया है वही, उसी को मैंने यहाँ डिटेल किया। ये देखिए, व्हाट इज करंट अकाउंट डेफिसिट, आइए देखते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट। करंट अकाउंट का मीनिंग क्या, ये देखिए मैंने अटैच किया हुआ है, इट मेंटेन्स अ रिकॉर्ड ऑफ कंट्रीज ट्रांजैक्शंस विद अदर नेशंस इन टर्म्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो उस साल के लिए, उस साल के लिए एक देश का, एक देश का दूसरे देशों के साथ में ट्रेड इन गुड्स, ट्रेड इन सर्विसेज, मनी फ्लो अब्रॉड, मनी फ्लो कमिंग बैक फ्रॉम द अब्रॉड, मनी फ्लो गोइंग टू द अब्रॉड कंट्रीज, ये पूरा लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस एक जगह पे। इन शॉर्ट करंट अकाउंट आपका, आप फॉर एग्जांपल अगर आपके लिए देखा जाए, करंट अकाउंट, करंट अकाउंट इज अ लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस ऑफ यू विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। सेम वे यहां पे कंट्री आ गया, यहां पे ठीक है, तो करंट अकाउंट इज अ लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस, हैव अ लुक। लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस का मतलब क्या, क्या इसमें ट्रेड होगा? यस। कैसे ट्रांजैक्शंस, मनी फ्लो के, पैसा किधर जा रहा है? अच्छा ये बताइए, जब आप कोई चीजें एक्सपोर्ट कीजिएगा, एक्सपोर्ट बनाकर भेज रहे हैं बाहर, टू US, टू UK, टू यूरोप, टू चाइना, टेल मी वन थिंग, विल यू गेन मनी बाय एक्सपोर्ट्स? एक्सपोर्ट से द कंट्री गेन्स मनी, एग्री कर रहे हैं? और अगर कोई चीज इंपोर्ट कर रहे हैं, आप मंगा रहे हैं बाहर से, क्रूड ऑयल, ध्यान दीजिए, क्रूड ऑयल क्या आप मंगाते हैं? यस, ये देखिए इंपोर्ट्स, इंडिया इंपोर्ट्स द क्रूड ऑयल, क्या उसमें इंडिया लूज करेगा मनी? ये देखिए, ये देखिए, ये पहला पॉइंट हो गया, ठीक है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट्स, इसको एक और नाम दिया गया है, बैलेंस ऑफ ट्रेड, सुना है आपने, बैलेंस ऑफ ट्रेड, ये देखिए, ये बैलेंस ऑफ ट्रेड हो गया। एक्सपोर्ट्स, एक्सपोर्ट्स कैन बी ऑफ गुड्स, ऑफ सर्विसेज, एग्जाम्पल गुड्स का एक्सपोर्ट, मोबाइल फोन बनाकर एक्सपोर्ट किया, गुड्स का एक्सपोर्ट, सर्विसेज का एक्सपोर्ट, बैंकिंग सर्विसेज एक्सपोर्ट हो रही है, मान लीजिए कोई आईटी कंपनी बाहर का काम कर रही है, बाहर के दिस क्या कहते हैं कंपनीज का सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर बना रही है, एक्सपोर्ट्स, ठीक है। तो ये देखिए बैलेंस ऑफ ट्रेड हो गया ये, बट दिस बैलेंस ऑफ ट्रेड में और भी कुछ चीजें ऐड होंगी, तब जाकर करंट अकाउंट वर्ड आएगा। व्हाट इज दैट, हैव अ लुक, इस बैलेंस ऑफ ट्रेड में अलॉन्ग विद इट, टेल मी वन थिंग स्टूडेंट्स, ये देखिए बैलेंस ऑफ ट्रेड, ये देखिए ट्रेड गैप, ये देखिए एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स, इसके अलावा क्या कुछ पैसा ट्रांसफर होता है? टेल मी स्टूडेंट्स, जो बाहर में इंडियंस रह रहे हैं, बाहर में इंडियंस रह रहे हैं,
क्या वो पैसा भेजते हैं वापस? रेमिटेंसेस कहते हैं इसको, टेल मी, ये देखिए, इन द करेंट ईयर डू दे सेंड द रेमिटेंसेस बैक? बाहर पैसा कमाए और घर भेज दिया पैसा कुछ, ये देखिए। इसके अलावा टेल मी वन थिंग, मान लीजिए आप इंडिया में रहते हैं और यूके में आपका एक घर है, आपने यूके में घर खरीद लिया ऐसे ही और रेंट पे दे दिया है, आर यू अर्निंग द इनकम फ्रॉम देयर? टेल मी, आर यू अर्निंग द इनकम फ्रॉम देयर? इनकम, ये देखिए, इनकम फ्रॉम अब्रॉड। इसका साफ साफ मतलब है स्टूडेंट्स, ध्यान दीजिएगा, जो इंडियन इंडिया में रह रहा है वो भी घर खरीद सकता है ना बाहर। फॉर एग्जाम्पल बॉलीवुड सेलिब्रिटीज हैं, फॉर एग्जाम्पल इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उनके 10-15 घर हैं अक्रॉस द वर्ल्ड, कनाडा में है, पेरिस में है, न्यूयॉर्क में है, ठीक है, और वहां पे दे हैव गिवन इट ऑन रेंट, मान लीजिए, विल दे अर्न मनी ओवर इट? टेल मी, वहां कैसा पैसा अर्न करेंगे? डॉलर्स में अर्न करेंगे, पाउंड्स में अर्न करेंगे? क्या सेम चीज इंडिया में भी कोई बाहर का बंदा आकर घर खरीद सकता है? टेल मी, ठीक है, क्या बाहर का बंदा आकर घर खरीद सकता है इंडिया में? यस। क्या वो भी इनकम अर्न कर सकता है? यस। तो यहां देखिए लिखा हुआ है नेट इनकम, नेट इनकम, पैसा अर्न करने की विधि, पैसा कितना आप इंडियन है बाहर जाकर कितना पैसा कमा रहे हैं अलग अलग तरीकों से, और बाहर के लोग कितना कमा रहे हैं इंडिया में, उसको माइनस कर देंगे नेट इनकम। ये देखिए, आई सपोज यू आर गेटिंग द पॉइंट, इट्स नेट इनकम। और एक इसका एग्जाम्पल है नेट इनकम का, ध्यान दीजिए, क्या इंडियन कंपनीज के ऑफिस बाहर हैं? फॉर एग्जाम्पल टाटा का एक ऑफिस है, सुना होगा आपने, यूके में। फॉर एग्जाम्पल रिलायंस के ऑफिस हैं अब्रॉड में ऑफिस, यानी वो ब्रांच है इसका टाटा का, तो टेल मी वहां पे क्या वहां बिजनेस चलता होगा एंड क्या उसके पास पैसे बचते होंगे प्रॉफिट्स उस ब्रांच के? टेल मी प्रॉफिट्स, ये देखिए टाटा का ऑफिस है यूके में, न्यूज में आया था 2 years back कि लॉसेस में रन कर रहा है, अगर प्रॉफिट में रन करेगा तो क्या उससे पैसा आएगा? यस। आर यू गेटिंग द पॉइंट? तो उस साल कितना प्रॉफिट आया, कितना इनकम उस साल, केवल एक साल की बात चल रही है, पिछले एक साल की, 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021 तक, कितना पैसा इंडियंस अर्न कर रहे हैं बाहर और कितना पैसा बाहर के लोग इंडिया में अर्न कर रहे हैं, माइनस कर दो, नेट वर्ड इसी का मतलब होता है। आर यू गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट? एंड ये देखिए ट्रांसफर का मतलब क्या होता है, नेट करेंट ट्रांसफर, रेमिटेंसेस आर अ क्लासिकल एग्जांपल, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रेमिटेंस? इंडियंस इंडिया से बाहर चले गए गल्फ कंट्रीज में काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, डू यू एग्री? आर दे अर्निंग सम मनी इन द गल्फ कंट्रीज? आर दे सेंडिंग बैक सम मनी बैक टू देयर फैमिलीज? क्या ये ट्रांसफर होता है पैसा वहां से, क्या वो भेजते हैं? देखा होगा कितने लोग करोड़पति हो जाते हैं इंडिया के लोग, ठीक है, जस्ट बाय गोइंग टू द गल्फ कंट्रीज। गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स? ठीक है, तो इनकम अलग कंसेप्ट है, ट्रांसफर्स अलग है। ट्रांसफर्स मीन सैलरी में से जो बचा पैसा भेज दिया वापस घर, जितना आया, ठीक है। अब जब आप यूएई में काम कर रहे हैं या सऊदी अरब में, आप किस में भेजिएगा? दिनार में भेजिएगा, वहां की करेंसी अलग है, डॉलर में भेजिएगा। तो क्या ये डॉलर या दिनार डायरेक्टली आपके घर वालों को मिलेगा? नो, ये पहले आरबीआई के पास आएगा। आपके घर वाले क्या लेंगे बदले में? रुपीज फ्रॉम आरबीआई। ये देखिए, दैट्स इट स्टूडेंट, सिंपल कंसेप्ट। आप जब भी यहां से बाहर जाइएगा और आपके घर में आपको पैसा भेजना है, यू विल सेंड इट इन द करेंसी ऑफ दैट कंट्री, बट आरबीआई विल गिव इट, एक्सचेंज इट एंड गिव इट टू यू इन रुपीज। आपने ये भी देखा होगा जब आप बाहर जाते हैं, कुछ 6 महीने काम करके आते हैं और आपके पास फॉरेन करेंसी होती है, यू गो टू द मनी एक्सचेंज सेंटर्स। डू यू एग्री? यू गो टू द मनी एक्सचेंज सेंटर्स टू गेट रुपीज। यही तरीके से आरबीआई को पता चल जाता है कि कितना पैसा बाहर से आ रहा है। आर यू गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स? सो क्या आपको समझ में आया? एक साल के ट्रांजैक्शन इंडियंस के विद द रिमेनिंग पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। इसमें ट्रेड गैप का मतलब क्या? एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन मनी टर्म्स, पैसे में, ठीक है। ठीक है, सेकंड नेट करेंट ट्रांसफर्स, इस साल कितना बाहर से पैसा भेज दिया गया, कौन लोगों ने भेजा? इंडियंस बाहर काम कर रहे हैं, ठीक है।
ठीक है। एंड साथ में कुछ ऑफिशियल ट्रांसफर्स भी हुए, दूसरे देशों ने इंडिया को दिया पैसा, ठीक है। एंड थर्ड, नेट इनकम अब्रॉड, वो बिजनेसमैन लोग जो बाहर जाकर बाहर बाहर में भी इन्वेस्टमेंट्स कर देते हैं, ठीक है, कि हर साल कुछ तो आएगा। जैसे आप अपने यहाँ एक घर बनाते हैं, दो कमरे का घर बनाते हैं, कि कुछ हर महीने कुछ पैसे तो आएंगे रेंट वाले, वैसे ही यहाँ पे कंसेप्ट। गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, ट्रेड गैप प्लस रेमिटेंस प्लस ट्रांसफर्स प्लस नेट इनकम, इस कंप्लीट कंसेप्ट को करंट अकाउंट कहते हैं, ठीक है। अब करंट अकाउंट कैन बी सरप्लस, कैन बी सरप्लस का मतलब क्या है, ज्यादा पैसा आ रहा है इंडिया में, कम पैसा निकल रहा है, यानी इंडियंस एक्सपोर्ट्स ज्यादा कर रहे हैं खूब पैसा डॉलर में, प्लस जो इंडियंस बाहर गए खूब सारा पैसा इंडिया में भेज रहे हैं, प्लस जो बिजनेसमैन इंडिया से बाहर जाकर घर खरीदे खूब पैसा आ रहा है, पैसा ही पैसा, सरप्लस सरप्लस। गेट द पॉइंट। सेकेंड, इट कैन बी डेफिसिट ऑल्सो, डेफिसिट, पैसा ज्यादा नहीं आ रहा है, पैसा बाहर निकल रहा है पॉकेट से, परेशानी हो रही है देने को, इंडिया इंडिया को देने में परेशानी हो रही है, एक्सपोर्ट्स ज्यादा नहीं हो रहे, इंपोर्ट्स ज्यादा हो रहे हैं, इंपोर्ट्स ज्यादा होंगे पैसा पॉकेट से बाहर जाएगा, ठीक है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट, रेमिटेंस, फोन किया जा रहा है घर से बाहर के लोगों को, मीन्स इंडियंस जो बाहर में, पैसा भेजो पैसा भेजो, पैसा नहीं भेज रहे हैं, जॉब नहीं है, ठीक है, क्यों, कोविड-19। और ये देखिए तीसरा, बाहर घर खरीदा था, घर बंद पड़ा हुआ है, रेंट पे लगा नहीं है, ठीक है, पूरा का पूरा खत्म हो गया कंसेप्ट। ये देखिए डेफिसिट, इसी में डेफिसिट होता है, डेफिसिट मीन्स ज्यादा पैसा बाहर निकल रहा है। क्या ये टेंशन की बात होती है, टेल मी वन थिंग, इंडिया और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में इंडिया ज्यादा पैसा बाहर दे रहा है, पैसे आ नहीं रहे, ठीक है। अब आप बोलेगा कि सर ये तो चिंता की बात है, यस, एंड करंट अकाउंट डेफिसिट हैज रिजन इन इंडिया इन द लास्ट क्वार्टर, जनवरी से मार्च। अब देखिए न्यूज पे आ रहे हैं, वाई आर यू वरिंग, फर्स्ट लेट मी एक्सप्लेन द कंसेप्ट। जनवरी से मार्च 2021 करंट अकाउंट डेफिसिट राइजेस, राइजेस, डेफिसिट राइज कर गया है, इसका मतलब क्या है, ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, नेगेटिव में जा रहा है, इंडिया के पास से ज्यादा पैसा निकल रहा है, ठीक है। अब आप लिखे सर ऐसा क्यों है, अरे इसके पीछे रीजन आपको पता है, क्रूड ऑयल, एग्री कर रहे हैं, क्रूड ऑयल क्या प्राइस बढ़ा है, टेल मी, अब बताइए कितना कितना कमाओगे, जब क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ जाएगा सारा पैसा पॉकेट से निकल जाएगा। आर यू गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, क्रूड ऑयल प्राइस हैव दे गॉन अप एंड इज विल इट बी अ ड्रेन अपॉन इंडियाज इकोनॉमी, यस दैट्स इट। सेकेंड पॉइंट ये देखिए, गोल्ड शिपमेंट्स, इंडिया के लोग देखिए गोल्ड शिपमेंट्स, ये देखिए गोल्ड शिपमेंट्स क्यों राइज कर रहा है, इंडिया इज अ सेंटर ऑफ पॉलिशिंग एंड कटिंग ऑफ गोल्ड, यस, ठीक है, तो गोल्ड शिपमेंट्स भी सर्च करके देखिए। तीसरा, क्या एडिबल ऑयल्स भी आ रहे हैं, टेल मी स्टूडेंट्स, एडिबल ऑयल्स, पाम ऑयल एटसेट्रा, क्या उस पर भी अच्छा खासा दाम बढ़ा है, यस, अक्रॉस द वर्ल्ड, आपने सुना होगा ये सारा न्यूज, दो महीने में आपने पढ़ा है, क्रूड ऑयल प्राइसेस हैव रिजन अप, गोल्ड शिपमेंट्स ये देखिए आर राइजिंग, एडिबल ऑयल्स प्राइसेस आर राइजिंग, दैट्स इट। यू कैन वेरी वेल सी इट्स ऑल अबाउट इंडियाज ट्रांजैक्शंस विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, पूरे ट्रांजैक्शंस, कंप्लीट ट्रांजैक्शन, पैसे का लेन देन एक साल का, इसको करंट अकाउंट कहते हैं, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ में। ये देखिए ये एक इंडिकेट करता है स्टूडेंट्स, अगर ये नेगेटिव में जाता है तो इंडिकेट करता है कुछ गलत है, कुछ गलत है, शायद कुछ इंपोर्ट ज्यादा हो रहा है और इंडिया में इंपोर्ट हो रहा है क्रूड ऑयल का, ठीक है। आर यू गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, गोल्ड शिपमेंट्स, गोल्ड शिपमेंट्स का मतलब ध्यान दीजिएगा, गोल्ड इंपोर्ट्स, भाई इंडिया इज द सेंटर ऑफ गोल्ड कटिंग एंड पॉलिशिंग, ठीक है, तो जब गोल्ड मंगाया जाता है उसके बाद इंडस्ट्री में जाता है, कट और पॉलिश होता है, फिर वापस भेजा जाता है आफ्टर 2-3 मंथ्स। गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, टेल मी, सो दिस इज द करेंट अकाउंट डेफिसिट, ये जनवरी से मार्च के बीच में राइज किया, दिस इज अ लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस, दैट्स इट, लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस इंडिया विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। अब आप बोलिएगा सर फॉरेक्स क्या होता है, फॉरेक्स इज द टोटल करेंसी
फॉरेक्स इज द टोटल करेंसी, द टोटल फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेन रिजर्व्स, प्लस ध्यान दीजिएगा, प्लस गोल्ड गोल्ड डिपॉजिट्स, ठीक है, प्लस प्लस द स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स विद द आरबीआई। ये देखिए फॉरेक्स अलग चीज है, फॉरेक्स एक अकाउंट है, फॉरेन करेंसी, गोल्ड डिपॉजिट्स, ठीक है, प्लस इसके क्या कहते हैं स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स, ये पूरा मिलाकर जो अकाउंट आरबीआई मेंटेन करता है वो फॉरेक्स है, फॉरेन करेंसी का अकाउंट है। आर यू गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, टेल मी क्या क्लियर है? तो वो फॉरेक्स वाला कंसेप्ट यहां मत नोट कीजिए, यहां बस आपका रिलेशन बाकी वर्ल्ड के साथ में, आप इंडिया हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट रेमिटेंसेस इन सब का, ठीक है, क्लियर स्टूडेंट्स? इट्स द सेम थिंग, ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, इट्स द सेम थिंग एज आप अपने आप क्या कहते हैं सैलरी कितना ले रहे हैं, खर्चा कितना, और आपका जो बजट होता है ना एक महीने का, वो करंट अकाउंट डेफिसिट से आप कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है, बजट कितना पैसा बाहर से आया, कितना पैसा आपके पास से गया, दैट्स इट। व्हाइल दैट फॉरेक्स इज अ बैंक अकाउंट टाइप ऑफ थिंग विद यू, बैंक अकाउंट, ठीक है, क्लियर? चलिए आगे बढ़ जाएं। तो ये देखिए इंडिया में, ध्यान दीजिएगा, ये देखिए इंडियाज करंट अकाउंट डेफिसिट वाइडेंड इन जनवरी टू मार्च क्वार्टर, ये देखिए करंट अकाउंट डेफिसिट केवल 3 महीने में बढ़ा है, केवल इसलिए, ध्यान दीजिएगा, केवल इसलिए कि इंडिया में अनलॉक हुआ था इन 3 महीने में, जनवरी से मार्च के महीने में। आई होप यू एग्री विद मी, ये देखिए, ठीक है, जबकि अगर ओवरऑल देखा जाए स्टूडेंट्स तो पूरे साल भर में इंडिया रिपोर्टेड अ करंट अकाउंट सरप्लस। बात समझ में आ रही है? जब तक लॉकडाउन था तब तक इंडिया में डिमांड नहीं थी, इंडिया में इंपोर्ट्स कम हो रहे थे, पूरे साल भर में इंडिया का करंट अकाउंट सरप्लस रहा है, इंडिया इंपोर्ट्स किया ही नहीं है किसी चीज का, घर के अंदर बंद थे आप लोग, केवल पिछले 3 महीने जनवरी फरवरी मार्च इंपोर्ट्स रिवाइव हुए, देखिए इंपोर्ट्स रिवाइव्ड, करंट अकाउंट डेफिसिट बिगैन। ये देखिए, आर यू गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, करंट अकाउंट समझ में आया आपको, सरप्लस था, पूरे साल भर का सरप्लस दिखा रहा है, उसमें केवल 3 महीने में दिखा रहा है कि इंपोर्ट्स बढ़े हैं, इसके लिए डेफिसिट हुआ है 3 मंथ्स, यानी पिछले 9 मंथ्स बिफोर जनवरी, पिछले साल के अप्रैल से दिसंबर तक करंट अकाउंट वॉज रनिंग इन सरप्लस, कर्टसी, ठीक है, कर्टसी नो इंपोर्ट्स लिखा हुआ है, नो इंपोर्ट्स, इंडिया इंपोर्ट कुछ कर ही नहीं रहा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाए, तो देखिए यहां पे ये जरूर से पढ़ लीजिएगा। अब यहां से टॉपिक क्या आएगा स्टूडेंट्स, कोविड-19 का इंपैक्ट, कोविड-19 इंपैक्ट अपॉन इंडियाज एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट्स बैलेंस ऑफ ट्रेड, ये देखिए, ठीक है, कोविड-19 का इंपैक्ट, क्या कोविड-19 का इंपैक्ट ट्रेड पे हुआ है, यस, क्या कोविड-19 का इंपैक्ट इंडिया के अकाउंट पे हुआ है, ट्रांजैक्शंस पे, ये देखिए, यस, तो ये कोविड-19 हैज इंपैक्टेड इंडियाज ट्रांजैक्शंस विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, दैट्स इट, 20 वर्ड्स निकाल लीजिएगा, करंट अकाउंट, करंट अकाउंट सरप्लस इंडिया का रन किया है, ऑल बिकॉज ऑफ लॉकडाउन। अब आप बोलेगा ठीक है सर, ये तो ठीक हो गया, और प्रीलिम्स में सर क्या आ सकता है, व्हाट इज करंट अकाउंट, ये देखिए, एंड व्हाट इज ट्रेड गैप, ये देखिए, ये जरूर से ये तैयार कर लीजिएगा, ये फाइनेंशियल एक्सप्रेस में आया था, मैंने वहीं से ये पुटअप किया है न्यूज, ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाए। द नेक्स्ट न्यूज ये देखिए स्टूडेंट्स, आफ्टर 7 डिकेड फाइट WHO डिक्लेयर्स चाइना मलेरिया फ्री, यू कैन सी इट हियर, फर्स्ट कंट्री इन द WHO वेस्टर्न पैसिफिक रीजन इन मोर देन 3 डिकेड्स, चाइना इज मलेरिया फ्री, ये प्रीलिम्स UPSC में नहीं आएगा, स्टेट सर्विसेज दिस कैन बी आस्क्ड, ठीक है, सिंगल लाइनर क्वेश्चन या SSC या रिमेनिंग एग्जाम्स में आ सकता है, विच कंट्री वॉज डिक्लेयर्ड मलेरिया फ्री, द फर्स्ट कंट्री इन द वेस्टर्न पैसिफिक रीजन ऑफ WHO, ये देखिए चाइना, बस इतना काफी है, चाइना 4 साल से 4 ईयर से नो केसेस ऑफ मलेरिया, नो केसेस ऑफ मलेरिया, बस इतना काफी है, यहां से प्रीलिम्स के लिए आएगा और कुछ नहीं आएगा, ठीक है।
ठीक है, आगे स्टूडेंट्स देखिए, कोविड-19 को लेकर न्यूज़ आया है, इंडिया फ्लैक्स ग्रीन पास इश्यू। याद कीजिए, यूरोपियन यूनियन हैज़ नॉट अलाउड, ये न्यूज़ अभी 2 दिन से बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में, यूरोपियन यूनियन हैज़ नॉट अलाउड, नॉट रिकग्नाइज्ड कोविशील्ड या कोवैक्सीन। इसका मतलब है माइग्रेशन में इंडियंस को दिक्कत हो सकती है। इंडिया टुक द इश्यू विद यूरोपियन यूनियन प्लान्स टू इंस्टीट्यूट अ ग्रीन पास फ्रॉम जुलाई 1। ग्रीन पास का मतलब क्या है? जो लोग वैक्सीन लगाए रहेंगे, ठीक है, रिकॉग्नाइज्ड बाय यूरोपियन यूनियन, दे विल बी अलाउड। ठीक है, तो ये देखिए, कोविशील्ड एंड कोवैक्सीन दोनों को रिकॉग्नाइज नहीं किया यूरोपियन यूनियन ने, जबकि कोविशील्ड इज द सेम वैक्सीन एज एस्ट्राजेनेका। ये देखिए एस्ट्राजेनेका को रिकॉग्निशन दे दिया है, कोविशील्ड को नहीं दिया है। इसका मतलब क्या है? जो सर्टिफिकेट है इंडियंस के पास रहेगा वैक्सीनेशन का, इट विल नॉट बी वैलिड इन यूरोपियन यूनियन कंट्रीज। दिस इज द थिंग विच इंडिया हैज टेकन अप, कि व्हाई दिस सच काइंड ऑफ पार्शियलिटी। यू हैव गिवन अ ग्रीन सिग्नल टू एस्ट्राजेनेका, यू हैव नॉट गिवन अ ग्रीन सिग्नल टू कोविशील्ड। ठीक है, कोविशील्ड को भी रिकॉग्नाइज कीजिए कि ये वैलिड वैक्सीन है। अब इसी पे यूरोपियन यूनियन ने कहा है दैट सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने हमें नहीं रिक्वेस्ट दिया था। ये देखिए, हमें रिक्वेस्ट नहीं दिया था, जब रिक्वेस्ट देगा तो हम लोग इसके इसकी बात मान लेंगे। ये देखिए, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया हैड नॉट अप्लाइड फॉर द परमिशन। ये देखिए, यस इट्स अ काइंड ऑफ वैक्सीन पासपोर्ट, एंड इंडिया कह रहा है कि भाई अगर ऐसा होगा तो मैं भी अपने आप बंदी शुरू कर दूंगा, रेसिप्रोकल रेस्ट्रिक्शंस फॉर ईयू कंट्रीज। ठीक है, ये देखिए, इंडिया ने कहा है आप अगर ऐसा कीजिएगा तो मेरी तरफ से भी ऐसा ही जवाब आने वाला है। सो कैन दिस बी न्यूज बी लिंक्ड इन इंडिया यूरोपियन यूनियन रिलेशंस, इंडिया ईयू रिलेशंस। ये देखिए चैलेंजेस, ये एक बड़ा चैलेंज हो गया, ये देखिए परेशानी की बात हो गई। ठीक है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने दे दिया रिक्वेस्ट। ठीक है, यूरोपियन यूनियन ने कहा यार मैं बिना रिक्वेस्ट के मैं कैसे काम करूंगा, रिक्वेस्ट देना जरूरी है ना, जैसे ही रिक्वेस्ट देगा मैं उसको यस कर दूंगा। ठीक है, रिक्वेस्ट कि गिव अ रिकॉग्निशन टू माई वैक्सीन, कि मेरा वैक्सीन जिन लोगों को लगा है उन लोगों को एंट्री दीजिए अपने यहां। ठीक है, गेटिंग द पॉइंट, रिक्वेस्ट शुड बी गिवन ना। जैसे आपने कहीं वैक्सीन बनाया, ठीक है, आपने वैक्सीन दिया लोगों को, ठीक है, एंड आपने सर्टिफिकेट दिया लोगों को, वो लोग ले गए सर्टिफिकेट यूरोप में शो किया, यूरोप ने कहा ये इस वैक्सीन का नाम नहीं सुना है हम लोग, वी मस्ट गेट अ फॉर्म, हमारे यहाँ फॉर्म निकला हुआ है, उस फॉर्म को फिलअप करवाया जाए। ठीक है, वो कंपनी फिलअप करे आकर बताए कि कौन सा वैक्सीन है ये। गेटिंग द पॉइंट, रिक्वेस्ट मीन्स गिव अ रिकग्निशन ऑफिशियल स्टेटस टू माई वैक्सीन। गेटिंग द पॉइंट, चलिए आगे बढ़ जाए। देखिए भूटान, भूटान को पहला डोज इंडिया ने दिया था वैक्सीन का, याद कीजिए, लेकिन सेकेंड डोज के लिए भूटान परेशानी में पड़ गया। नाउ यूरोपियन यूनियन हैज कम अप कम अहेड एंड ऑफरिंग एस्ट्राजेनेका वैक्सीन। ठीक है, ये देखिए, यूरोपियन यूनियन मे ऑफर वैक्सीन टू भूटान, इंडिया हैड ऑफर्ड इट अंडर द वैक्सीन मैत्री प्रोग्राम द फर्स्ट डोजेस इन द मंथ ऑफ फरवरी, लेकिन उसके बाद फरवरी मार्च में वैक्सीन दे दिया भूटान ने लोगों को, उसके बाद सेकेंड डोज मिलने में परेशानी हो गई, एंड उसके बाद यूरोपियन यूनियन ने कहा आई हैव कम अप, आई एम गिविंग यू द सेकेंड डोज। यूरोपियन यूनियन साउथ एशिया कोऑपरेशन, यू कैन सी। ठीक है, सो दिस वॉज द लास्ट न्यूज। अब PIB में मैं बोलूंगा, बस एक टॉपिक है, बहुत डिटेल पढ़ लीजिएगा, कल हम लोग देखेंगे इस चीज को, ब्लैक कार्बन कुड लीड टू प्री मैच्योर मोर्टैलिटी। ये देखिए ब्लैक कार्बन, वी आर गोइंग टू सी टुमारो, डिटेल टॉपिक। देखिए ब्लैक कार्बन क्या होता है, सूट सुना है आपने, सूट, ये देखिए ब्लैक कार्बन, देखिए हाथ में देखिए काला लगा हुआ है। ठीक है, वी आर गोइंग टू सी द ब्लैक कार्बन, द इम्पैक्ट ऑफ ब्लैक कार्बन, द सोर्सेज ऑफ ब्लैक कार्बन इन साउथ एशिया। बहुत क्रूशल टॉपिक है प्रीलिम्स के लिए इस बार। ठीक है,
पीआईबी में आया हुआ है और ये मैंने पुटअप किया यूएनईपी के वेबसाइट से, मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट्स पुटअप किए यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम की वेबसाइट से, ठीक है। तो ये न्यूज़ तो हम कल देखेंगे, लेकिन तीन छोटे न्यूज़ हैं पीआईबी के, वो देख लीजिएगा। इंडिया एंड गाम्बिया पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में और गवर्नेंस में कोऑपरेशन, ये देखिए गवर्नेंस रिफॉर्म्स में कोऑपरेशन। गाम्बिया बोले सर गाम्बिया कहाँ पे है सर? अफ्रीका। ये देखिए गाम्बिया, देखिए छोटा सा कंट्री, देखिए इंडिया इज हेल्पिंग अफ्रीका, इंडिया इज हेल्पिंग अफ्रीकन कंट्रीज इन एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए इंडिया एंड गाम्बिया रिलेशंस, बस इंडिया गाम्बिया रिलेशंस, ठीक है, छोटा सा देश है, ठीक है, देखिए कहां खत्म हो गया पता ही नहीं चला, ठीक है। और ये देखिए दो न्यूज और है छोटे छोटे, इंडिया एंड म्यांमार हेल्थ रिसर्च में कोऑपरेशन, देखिए पीआईबी का न्यूज है हेल्थ में, ये देखिए इंडिया म्यांमार दोस्ती कर रहे हैं, हेल्थ को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, इंडिया नेपाल भी दोस्ती कर रहे हैं, हेल्थ को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, ये देखिए इंडिया नेपाल इंडिया म्यांमार है वो लोग, ठीक है। इज हेल्थ केयर सेक्टर बिकमिंग अ इज हेल्थ केयर सेक्टर बिकमिंग अ क्रूशियल डिटर्मिनेंट, टेल मी क्रूशियल डिटर्मिनेंट ऑफ, क्रूशियल डिटर्मिनेंट ऑफ, ध्यान दीजिएगा, इंटरनेशनल रिलेशंस, टेल मी स्टूडेंट्स आफ्टर कोविड-19, बीमारियों पे कंबाइंड रिसर्च, ठीक है। दिस सेकंड पॉइंट, नया प्लेटफॉर्म इन्फेक्शन स्प्रेड हो रहा है उस पर बातचीत करने के लिए, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग, क्लिनिकल ट्रायल्स, एथिकल इश्यूज, सब पे डिस्कशन इंडिया और म्यांमार, ठीक है, ठीक है। और ये देखिए इंडिया एंड नेपाल, ये देखिए सेम कंसेप्ट, सेम कंसेप्ट कि ट्रेनिंग ऑफ द डॉक्टर्स, ट्रेनिंग ऑफ द नर्सेस, ठीक है। उसके अलावा इंफॉर्मेशन एक्सचेंज, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, द सेम थिंग। डोंट यू थिंक एक क्वेश्चन यहाँ यूपीएससी पुटअप कर देगा स्टूडेंट्स से, हेल्थ सेक्टर, हेल्थ सेक्टर एज अ क्रूशियल डिटर्मिनेंट, एज अ क्रूशियल डिटर्मिनेंट ऑफ, एज अ क्रूशियल डिटर्मिनेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस, कमेंट, कमेंट। क्या हेल्थ केयर सेक्टर ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है आज इंटरनेशनल रिलेशंस में? यस, 10 नंबर 150 वर्ड्स। तो ये आज का पहला सेशन, सेकंड सेशन हम लोग देखने वाले एडिटोरियल्स पे 8 बजे से, 40 मिनट्स का सेशन होगा, ठीक है। ये पहला सेशन, इसमें पीआईबी के रिमेनिंग न्यूज हम लोग कल देखेंगे, नो नीड टू वरी, ठीक है। बस ये सवाल टैकल करने की कोशिश कीजिएगा, हेल्थ सेक्टर इज अ क्रूशियल डिटर्मिनेंट ऑफ आईआर, कमेंट, ठीक है। रिमेनिंग हम लोग कल देखने वाले हैं पीआईबी के न्यूज, और आधे घंटे में शुरू होगा एडिटोरियल्स एंड आर्टिकल्स का सेशन। तब तक के लिए स्टूडेंट्स, जितना मैंने पढ़ाया इसमें मैं पीडीएफ पोस्ट कर दूंगा, कम अपॉन द टेलीग्राम ग्रुप unacademy_anurag_singh, आ जाइए उस टेलीग्राम ग्रुप पे, आई विल पोस्ट द पीडीएफ एंड गो थ्रू द पीडीएफ, टेक अप नोट्स, विल मीट इन 30 मिनट्स एग्जैक्ट, आई विल एंड द सेशन।